फ्रेंड्स, आपको बहुत खांसी कफ सर्दी हुई है। बाहर मार्केट में ऐसी आपको गीली हल्दी मिलती है, राइट, कौली हल्दी मिलती है। आप उसे लेकर आइए, इस हल्दी को अच्छे से छीलिए और इसके छोटे छोटे टुकड़े कीजिए। देखिए ऐसी होती है और इसे गर्म पानी में उबालिए। इसे उबालिए और उसमें इस तरह से गुड़, आप देख रहे हैं गुड़, काला गुड़ हो तो और भी अच्छा है। काला गुड़ और गीली हल्दी बारीक टुकड़े करके गर्म पानी में इसे अच्छे से उबालिए और रोज ये काढ़ा, गरम काढ़ा सुबह उठने के साथ आप पी सकते हैं या रात को सोते समय भी आप पी सकते हैं। आपकी पूरी कफ उड़न छू। थैंक यू फ्रेंड। आपको कफ हुआ है, खांसी हुई है, सर्दी हुई है और पूरा चेस्ट में आपका कफ भरा हुआ है, तो बाहर मार्केट में ऐसी आपको गीली हल्दी मिलती है। इसे आप छीलिए, अच्छे से छील के इसके बारीक बारीक टुकड़े कीजिए और इस तरह से आपको काला गुड़ मिलता है, इसके पीसेस मिलते हैं। गुड़ और हल्दी, राइट, अंदाज से लीजिए। गर्म पानी में इसे अच्छे से बॉईल कीजिए। रोज सुबह, दोपहर, शाम, रात अच्छे से ये काढ़ा बना के रोज पिए। आपकी सारी खांसी, सारा कफ उड़नछू हो जाएगा और आपको खांसी सर्दी से राहत मिलेगी। आप करके देखिएगा। गीली हल्दी बहुत कारगर है खांसी जुकाम के लिए, और गुड़, काला गुड़। थैंक यू सो मच। आप सबके लिए बहुत बहुत प्रार्थनाएं, आशीर्वाद।